हेलो दोस्तों पर्सी स्पेंसर ये वो शख्स है जिन्होंने माइक्रोवेव को इन्वेंट किया था। दोस्तों आप लोगों को लग रहा होगा कि जिन्होंने माइक्रोवेव को इन्वेंट किया था यानी पर्सी स्पेंसर को बहुत रॉयल्टीज बहुत पैसा मिला होगा इनके लिए, राइट? अगर आप ये सोच रहे हो तो बिल्कुल गलत हो आप। दोस्तों दरअसल पर्सी स्पेंसर एक रिसर्चर्स थे अमेरिकन अप्लायंसेस कंपनी का, जिसको आज हम रेथियन के नाम से जानते हैं। दोस्तों वहाँ पे काम करते करते उन्होंने ये नोटिस किया कि कुछ अप्लायंसेस का रेडार से इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स के कारण उनके पॉकेट में रखे कैंडी बार गल गई थी। तब जाके उनको एक आइडिया सूझी कि एक मेटल बॉक्स बनाते हैं जिससे लोग अपने खाना को गर्म कर सकें। दोस्तों तब जाके इन्वेंट हुआ माइक्रोवेव। दोस्तों जब ये इन्वेंशन दुनिया के सामने लाया गया तब इनको सिर्फ इनाम के तौर पे $2 मिले, जो कि आज के टाइम में सिर्फ 200 रुपये है। तो ऐसी और इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। धन्यवाद।